जिस हिसाब नाल मैं अपने यारां दी बिजली करदा ना मैनूं लगदा किसी मेरे यार ने मेरी सुपारी दे के मैनूं पेड़ा करवा देना। अच्छा इधर के बच्चों वेख के ना अक्सर मामा कहदियां वा हेलो राशिद तेनू भी पता ना इधर गल दसा मैं जदी इधर के बच्चों वेख के ना मामा कहदियां मां वारी जाए प्यो कहंदा शक्करे जावा शक्करे हाँ बाड़ी जावा मां ही कहंदी हाँ तो मामा इदा ही इधर बच्चों वेख के ना नाले चुमदियां नाले रोंदियां नाले कहदियां मां वाड़ी जाए अगों प्यो भी कहना अब्बा छकरे जाए कुड़ियां नहीं समझ आती बच्चों की मां हाँ भाई यूट्यूब की ऑडियंस तुहाडा मैं वैलकम करता हाँ मेरी तरफों अस्सलाम वालेकुम तुसी देख रहे जे फनी चौधरी का यूट्यूब चैनल तो जनाब तुहानू पता है ये फनी चौधरी का वाईटी स्टूडियो है ये स्टूडियो का ठिकाना कोई नहीं करी रेडे टिब्बे का काम होंदा कभी सोसाइटी दी झाड़ी लग जाता ठीक है कभी ये किसी घर लग जाता जाके स्टूडियो ये स्टूडियो की मैंने समझ नहीं आती साडा कोई अपना मुस्तकिल ठिकाना होए पर सब ये नहीं पता साडी कवर कितने लभनी है कबर तो किसी ने पता कितने लग रही नहीं पता लेकिन तेरी खबर तो मैंने पक्का पता वो क्या है इतने लागे तेन मैं दसा अच्छा वादा कर आप दो यार ठीक है आप दोवां ने रल के रहना वा मरना तू कदे नहीं अरे मैं रोना नहीं यार घबराना नहीं यार मैं नहीं रोना मैं भी तो रोऊंगा नहीं तू ना रोई ना क्यों भाई यार फिर जे मैं मरिया फिर रोने वाला तू कल्ला होना अच्छा ठीक है ना ओदा बिठाना तो मैं मरा तू भी कल्ला है तू रो तू मरेगा पीछे बच्चे तेरे पीछे बच्चे नहीं है मेरी बीवी इतने है बच्चे बच्चे अच्छा जेड़े जेड़ा बच्चे नहीं है यार जेड़ा रोना बीवी बच्चों का होता ते मां प्यो का होता ना वो रोना कोई ना बच्चे है क्या तेरे भाई भी है अच्छा तू मरना नहीं है मरना हर बंदे ने अच्छा जब पहला मर जाएगा तो केड़ा फर्क अच्छा मार जाऊंगा तो अल्लाह बहुत लिखी होता है ये चौधरी का स्टूडियो आ ये स्टूडियो कभी रेडिया टिब्बियां दे उत्ते कभी पहाड़ियां दे विच कभी काली झाड़ियां दे विच कभी पठाणा दे सिर दे उत्ते ते कभी पठाना ना रहा तू रोल गया फिर पठाना दे पीछे नहीं मैं पठाणा दा सक्का आशिक हां सक्का आशिक एक पठान की जनानी मैं मजे की गल दस लगा तुम भी सुनो एक पठान अपनी जनानी ने तुरे जाना तो एक मुंडे ने ना अख मार दी पठान ने देख लिया उन्हें बड़े गुस्से के नाल ना मुंडे वाले वेख्या कहता तू अख मारी मैनू कहता नहीं खान साहब मैं तुम्हें अख नहीं मारी मैं थोड़ी बेगम नूं मारी अख खान कहता यार माड़ा सॉरी तू बड़ा अजीब आदमी समझा था अच्छा ये स्टूडियो का बड़ा फायदा वा कि इतने दुखी दिल रो पेंदे आ मेरा मतलब है कि हस पेंदे ने लो जी गल है मेरा यार जो नीफ मुगल नाल बैठा सीगा ये वास्ते सानू एक गर्ल फ्रेंड चाहिए आ 500-700 किलोमीटर चली हुई गर्ल फ्रेंड ओदी हर शह बची हो क्योंकि हर शह बची होएगी ना तो कहते हैं ना कर भला सो भला वो पल्ले पेगी पता नहीं किन्ने का भला होएगा थैंक यू जी अगर वीडियो चंगी लगी है तो चैनल सबसक्राइब करना वा और मज़े का कमेंट करना वा अपने भरा वास्ते थैंक यू और वीडियो सिर्फ मजाक और फन आ माइंड नहीं करना किसी ने भी दिल से गल नहीं लैनी है।